हेलो एवरीवन, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। मेरे चैनल पर जाकर मेरी वीडियो को वॉच कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। आज अपन बनाएंगे कुकर में अंडा बिरयानी। इसके लिए मैंने 1 गिलास चावल लिए हैं, 3 अंडे लिए हैं, 100 ग्राम दही लिया है और अपन ने धनिया पुदीना लेना है, हल्दी लेनी है, लाल मिर्च लेनी है, कलर लेना है और सूखे मसाले लेने हैं। फिर मैंने लिया है शाही बिरयानी मसाला, गरम मसाला और मैंने 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उन्हें चॉप कर लिया है। 3 मीडियम साइज़ के प्याज लेने हैं और अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है 2 चम्मच और 2 बड़े चम्मच तेल लेना है। इसके बाद कुकर को अपन ने चढ़ा देना है और ये तेल को अपन इसमें डाल दें। तेल जब गर्म हो जाए तो आप इसके अंदर हल्दी मिला दें। हल्दी मिलाने के बाद अंडे डाल दें और अंडों को फ्राई कर लें। मैंने अंडों को हल्का ही फ्राई किया है। आप एक परत चढ़ाना चाहते हैं अंडे पर तो आप उतनी देर तक इन्हें फ्राई कर लें। अब इसी तेल में अपन ने सारे सूखे मसाले मिला देने हैं और उसके बाद ये प्याज को डाल देना है। इसको अपन ने गोल्डन ब्राउन करना है, कच्चा नहीं रखना है इसको। अब इसके अंदर मैंने नमक मिला दिया है ताकि अपना प्याज जल्दी से फ्राई हो जाए। ये थोड़ा ही नमक डाला है मैंने, बाद में इसमें और नमक भी डलेगा। अब हल्दी मुझे कम लगी थी तो मैंने थोड़ी और हल्दी मिलाई है इसमें। अब इसको कुछ देर और चला लें आप। मैं जिस मेथड से आपको बना रही हूँ आप उसी मेथड को फॉलो करोगे गाइस तो बहुत लाजवाब आपकी कुकर में अंडा बिरयानी बनेगी। बिल्कुल टेस्ट में फ़र्क नहीं आएगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरी देखें। इसके बाद मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट मिलाया है। पेस्ट मिलाने के बाद इसको भी कुछ देर चला लो आप। इसको चलाने के बाद अपन ने टमाटर लेना है। टमाटर को डाल दें और इसको इसमें अच्छे से गलने दें। जब ये अच्छी तरीके से इसके अंदर गल जाएं तो उसके बाद अपन ने आगे का प्रोसेस करना है। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। अब इसके बाद मैंने पुदीना डाल दिया है। पुदीना डालने के बाद आधा दही मिलाया है मैंने, आधा इस दही में बाद में मिलाऊंगी। आँच को अपन ने कम कर देनी है ताकि अपना दही फटे ना। अब मैंने 1 चम्मच मैंने गरम मसाला मिलाया है और 1.5 चम्मच मैंने बिरयानी मसाला मिलाया है। इसको भी चला लें दोनों को, कुछ देर चलाते रहें इनको। उसके बाद मैंने इसमें चावल मिलाए हैं। चावल को 2 घंटे तक गला लें आप। टाइम ना हो तो 1-1.5 घंटा ही गलाएं, पर गलाएं ज़रूर चावलों को। ये बहुत ज़रूरी है गलाना, तभी आपकी बिरयानी खिली खिली बनेगी। मैं जिस तरह से बोल रही हूँ बस वैसे ही आप बनाइएगा। बहुत बढ़िया कुकर में बिरयानी बनकर तैयार होगी। लगेगा भी नहीं कि कुकर में बनाई है। बिल्कुल टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आएगा। इसी तरीके से आप बनाइएगा। 1.5 गिलास मैंने पानी ले लिया है। अब पानी को बिल्कुल टूट जाने दें, बिल्कुल ज़रा सा पानी बचे। उसके बाद अपन ने दही डाल देना है और ये बिरयानी मसाला डाल देना है और पुदीना डालकर आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। इस टाइम आप नमक भी चख लें, अगर इसमें कम है तो वो डाल दें और अंडे डाल दें इसमें। अंडा डालने के बाद आपको इसका ढक्कन लगा देना है कुकर का और कुकर में सिर्फ बिल्कुल लो आंच पर सिर्फ 1 सीटी आने देनी है और उसके बाद अपन को गैस को बंद कर देना है। अब तुरंत ही आप कुकर का ढक्कन ना खोलें। 10 से 15 मिनट के बाद आप कुकर का ढक्कन खोलें। आपकी लाजवाब अंडा बिरयानी बनकर
तैयार है, वो भी कुकर में। टेस्ट में बिल्कुल फ़र्क नहीं आएगा, आपकी बहुत शानदार बिरयानी बनकर तैयार हो जाएगी। बस मैं कहूँ ना उसी तरीके से आप इसको, मैंने जिस तरीके से बताया उसी तरीके से आप बनाइएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, शेयर एंड लाइक। प्लीज़ सब्सक्राइब।